इस बार तो दिक्कत वाली कोनो बातें नहीं है। साले को खटिया में एकदम चिपका के रस्सी से बांधे हैं। बस आप किसी तरह से सुई लगा दीजिए डॉक्टर साहब। अबे तू टेंशन मत ले, आज तो साले को सुई लगा कर ही रहूंगा, चाहे उसमें मेरी जान चली जाएगी। चलो भाई देखो अपने क्या करते हैं। अरे ये क्या था बे? हमको क्या पता। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। साला तुम तो बोले थे बांध कर रखे हैं इसको। अरे तो हमको क्या पता था साला खटिया लेके उड़ने लगेगा। तुम इसको सुई लगाओ, तब तक हम कुछ जुगाड़ करते हैं। अरे बाप रे। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में। खत्म।